स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे एक नए ब्लॉग वीडियो में। तो कैसे आप सभी लोग, आइए आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आया हूँ घर से सुबह 7 बजे का सरसों काटने के लिए। एक गल्ला ये है और एक और है जो ये इधर है, इसको भी काटना है। और इनके बाद हमको 2 गल्ले उधर काटने हैं। लगभग हमको आज शाम के 7 बजेंगे और देखते हैं आज कितने रुपये का काम होता है, कितना डीजल जलता है। लगभग मेरे हिसाब से आज 10,000 रुपये का काम हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक करें। तब तक के लिए राम राम।